कि सपना सजा के मुहवा मोड़ गईलू हो, हम के अकेले काहे छोड़ गईलू। भैया देखिए, लाइफ में कुछ सिचुएशन ऐसे आ जाते हैं जो ऐसे हालात कर देते हैं। खैर कोई दिक्कत नहीं है, और हम तो महादेव की नगरी काशी से बिलोंग करते हैं। समय है, कभी ऊपर होता है कभी नीचे। बचपन से ही 6-7 साल का था तब से मैं गा रहा हूँ। मेरे गुरु जी मेरे खुद चाचा हैं, श्री गोविंद गोपाल जी, जो काशी रत्न से सम्मानित की याद कर जहिया कुआरी रहलू, तक गो रखले भतारी रहलू। ये गाना मेरा बहुत ज़्यादा बहुत बजा, बहुत वायरल हुआ। बिल्कुल करीब हम लोग साथ में ही थे, मैं और समर भैया और रितेश भैया, लाडो मधेसिया भैया, हम लोग साथ में ही आशीष वर्मा भैया के स्टूडियो से ही शुरुआत हम लोगों ने किया। मुझे पता है कि मैं भी आएगा समय, बस थोड़ा सा सपोर्ट की ज़रूरत है। जो इंडस्ट्री में दिग्गज लोग बैठे हैं उनसे आग्रह है, और आप सब श्रोता समाज हैं, आप लोग से भी आग्रह है कि बस थोड़ा सा प्यार दे देते तो हमारा भी कुछ भला हो। देख के ही हम लोग सीखते हैं। हमारे घर में करीब करीब सभी लोग, अगर किसी का फ़ैन है तो बस सिर्फ़ और सिर्फ पवन भैया के। और पवन भैया सच में लीजिए। मेरे इसी चैनल पर कई सिंगर्स के मैंने इंटरव्यू किए हैं, और आपने कई लोगों को काम भी दिया है उनकी आवाज़ सुनकर। मुझे तो बड़ी अच्छी लगी है, और वाकई में ये वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो विश्वजीत को भी थोड़ा सा बढ़ाइए, अपने चैनल से गवाइए। मुझे लगता है कि आप संतुष्ट होंगे। दुनिया में नहीं खे तोहरा सिवा हो, तोहरा सिवा प्यार में नहीं खी गोरी, हम बेवफा हो, हम बेवफा। नमस्कार, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका धर्म दुबे शो में। दोस्तों, इस समय मेरे साथ भोजपुरी इंडस्ट्री के एक ऐसे सिंगर बैठे हुए हैं जो कभी बहुत ज़्यादा प्रभावशाली माने जाते थे, बहुत ज़्यादा इन्हें लोग सुनते थे, लेकिन आजकल कहीं ना कहीं विलुप्त हैं। जी हाँ, इनका नाम है विश्वजीत विशु, और बहुत स्वागत हमारे चैनल पर आपका। कैसे हैं आप? बहुत अच्छे हैं भैया, और आपके चैनल से जो भी श्रोता मुझे देख रहे हैं, आप सभी को यहीं से पैर छू के प्रणाम कर रहा हूँ। आशीर्वाद अपना बनाए रखिए। और धर्म भैया, आपका तो मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। अरे यार, और मैं क्या बोलूँ, मैं आपसे मिलने की एक बहुत अलग सी एकदम चाहत थी, जो आज पूरा हुआ महादेव की नगरी काशी में। और धन्यवाद भैया, ऐसी बात नहीं है। हाँ, अभी हमने अवार्ड कराया है ना, तो यहाँ पर ये भी आए थे और अचानक से मुलाकात हो गई। इन्होंने गाना सुना, इनके बारे में मैंने लोगों से सुना, तो पता चला कि यार इतना बेहतरीन आवाज़ के आप मालिक हैं। अच्छा, यकीन आपको अगर ना आ रहा हो तो खुद इन्हीं की आवाज़ सुनते। सबसे पहले तो आप कुछ गुनगुनाएं, कुछ सुनाएं। अभी हाल में ही मेरा गाना भैया लॉकडाउन में रिलीज़ किए थे। वो गाना बहुत मेरे श्रोता लोग बहुत प्यार दिए हैं। बहुत सुंदर सैड सॉन्ग है, और बहुत ही ज़्यादा वो गाना टिकटॉक उस समय था, उसमें बहुत ज़्यादा ट्रेंड किया। अभी रील्स पे भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड किया। वही गाना मैं सुना रहा हूँ जी। कि सपना सजा के मुहवा मोड़ गईलू हो, हम के अकेले काहे छोड़ गईलू हो, कि भेंट होई नहीं अब तो बुझाता, अरे तोड़लू नाता डोली हो जाता, तोड़लू नाता डोली हो जाता। क्या बात है यार, क्या बात है। वाकई में मज़ेदार आवाज़ है दोस्तों, वाकई में मज़ेदार आवाज़ है। तो कहाँ विलुप्त हो गए? कहाँ छुपा दिया इस आवाज़ को? कहाँ दबा दिया? भैया देखिए, लाइफ में कुछ सिचुएशन ऐसे आ जाते हैं जो ऐसे हालात कर देते हैं। खैर कोई दिक्कत नहीं है, और हम तो महादेव की नगरी काशी से बिलोंग करते हैं। समय है, कभी ऊपर होता है कभी नीचे होता है, बस किसी का सपोर्ट नहीं मिला भैया। एक्चुअल रीज़न अगर देखा जाए तो सपोर्ट नहीं मिला, बस यही है। हमने सुना कि 1-2 साल से आप एकदम फ्रस्ट्रेशन लेवल पर चले गए थे, इंडस्ट्री छोड़ दिया था, घर बैठ गए थे, किससे मिलना जुलना बंद कर दिया था। ऐसा क्या हो गया था?
जाहिर सी बात है भैया कि जब आप यहाँ से यहाँ आते हैं तो आपका ऐसा लेवल, ऐसा चीज़ आपको फेस करना पड़ता है, और इससे ज़्यादा क्या कहूँ। अच्छा ये बताएं, कितने साल हो गए आपको यहाँ इंडस्ट्री में, भोजपुरी एल्बम में? भैया या फिर- मैं बचपन से ही 6-7 साल का था तब से मैं गा रहा हूँ। मेरे गुरु जी मेरे खुद चाचा हैं, श्री गोविंद गोपाल जी, जो काशी रत्न से सम्मानित भी हैं, भजन गायक हैं। उनके साथ मैंने शुरू किया था, बचपन से ही स्टेज शो वगैरह मैंने बहुत किया है। फिर उसके बाद 2016 से फिर मैं इंडिविजुअल करने लगा। तो फिर मेरी जो शुरुआत हुई वो वेब म्यूज़िक से हुई, और वेब म्यूज़िक से मेरा पहला गाना हिट हुआ था उस समय। 2016 लास्ट में मेरा गाना हिट हुआ था, बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था वो गाना, और बहुत। कौन सा, क्या पहले सुनाइए, क्या गाना था? हाँ, वो जो वो गाना popular था? भैया ऐसे था। लड़की बोलती है कि कहीं क्रिया खा के रह जा, जौन मन बदे दा साजा, शादी से पहले हम हूँ ले ले बानी सेज के माजा। तो हम बोलते हैं कि अरे की याद कर जहिया कुआरी रहलू, तक गो रखले भतारी रहलू। ये गाना मेरा बहुत ज़्यादा बहुत बजा, बहुत वायरल हुआ, बहुत ज़्यादा उस टाइम। अच्छा, इसी धुन पर रितेश पांडे ने भी गाया था, जी, इसी जी। धुन पर खेसारी जी ने गाया था, तो आपकी धुन थी क्या वो? भैया धुन तो देखिए, एक्चुअल में ये किसी का पर्सनल नहीं कह सकते। और आज वैसे भी मैं ये बहुत बड़ा मुद्दा आपने उठा दिया कि धुन लोग बोलते हैं मेरा है। धुन ऐसा किसी का नहीं होता है, ना ही ये रितेश जी का है, ना ही किसी का है। देखिए सर, देखिए ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि धुन, अरे भूल गया, कट जाएगा ना। हाँ हाँ बोलिए, धुन। हाँ, ये भैया जो पहले गाया उसी का है। और किसने गाया पहले? पहले ये गाना इतना मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन ये गाना मेरा चला था। और ये गाना करीब करीब मुझे लगता है कि इंडस्ट्री में जितने सिंगर हैं सभी गाए थे। सभी गाए हाँ, थे? वायरल म्यूज़िक था एक्चुअली। इस पे सब अपने जिला पे करके लोग गा रहे। पहले ये गाना एक कोई सिंगर है वो अपने जिला का गाया था, गोरखपुर जिला का, कि जिला गोरखपुर में आ जेबू काचे उम्र में कोड़ा जेबू, ये गाना था। अच्छा ओके, चलिए ठीक है, मिला जुला के कहानी ये है कि गाना हाँ। आपका बहुत चला। हाँ, 15 साल हो गए होंगे मुझे इंडस्ट्री में। हाँ, हो ही गए। कितने गाने अब तक आपने गाए? गाने तो भैया मैं अभी कुछ नहीं तो कम से कम 500 प्लस गाना गा चुका हूँ। 500 प्लस गाना गा चुके हैं। मुझे लगता है कि जो आज स्टार बने हुए हैं उनके साथी संगी ही हैं आप। बिल्कुल, करीब हम लोग साथ में ही थे, मैं और समर जी, समर भैया और रितेश भैया, लाडो मधेसिया भैया, हम लोग साथ में ही। आशीष वर्मा भैया के स्टूडियो से ही शुरुआत हम लोगों ने किया है, और करीब करीब सब लोग साथ में ही हम लोग शुरू किए थे। आज वो लोग कहीं और हैं और आप जो हैं अभी भी ढूंढ ही रहे हैं काम, मतलब स्ट्रगल लाइफ जी रहे हैं। जी। क्या कमी रहेगी, क्या लगता है आपको? कमी अब भैया मैं कैसे क्या कह सकता हूँ। मैं अपना प्रयास पूरा किया, मेहनत भी पूरा किया, और बस वही थोड़ा गैपिंग हो गया उसी के चक्कर में, बस थोड़ा सा। अच्छा, खुद का ही चैनल है आपका? हाँ भैया, मैं अभी करीब 2-3 साल से मैं अपने चैनल से ही गा रहा हूँ, जिस चैनल का नाम है, 2 चैनल है, एक विश्वजीत विशु ऑफिशियल है, एक विश्वजीत विशु एंटरटेनमेंट है। अच्छा, अभी आपने रितेश पांडे जी की बात करी, अभी आपने समर सिंह जी की बात करी, जी। तो इनसे कभी आपने नहीं कहा? लाडो मधेसिया भी आजकल खूब चल रहे हैं, तो उन्होंने आपसे नहीं पूछा यार आओ हम आपको हेल्प करते हैं, या आपने कहा भैया थोड़ा सा मित्रता नहीं बनी भैया, है, थोड़ा सा पुश कर दीजिए? मैंने मुझे कभी बोला ही नहीं। इनके खुद के भी सारे चैनल है, कम से कम आपसे ही गवाते अपने ही चैनल में। नहीं नहीं, वो लोगों का बहुत प्यार मिलता है, और मैंने कभी कहा ही नहीं। वो लोग जहाँ हैं बहुत खुशी होती है, और मुझे पता है कि मैं भी आएगा समय, बस थोड़ा सा सपोर्ट की ज़रूरत है। जो इंडस्ट्री में दिग्गज लोग बैठे हैं उनसे आग्रह है, और आप सब श्रोता समाज हैं, आप लोग से भी आग्रह है कि थोड़ा सा, बस थोड़ा सा प्यार दे देते तो हमारा भी कुछ भला हो जाता। अच्छा, मतलब कहने का मतलब ये है कि इस इंटरव्यू को जो भी म्यूज़िक प्रोड्यूसर देख रहे हैं, जो म्यूज़िक चैनल चलाते हैं, वो एक बार आपको भी चांस दें, गवाकर चांस दें। जी। ठीक है,
ओके। और मैं तो ये भी कहूँगा कि वो तो चांस देंगे ही, क्योंकि वाकई में बहुत प्यारी आवाज़ है आपकी। मैं भी इतने दिन से इंटरव्यूज़ कर रहा हूँ और दोस्तों आपने भी सुना। सच बताइए, क्या वाकई में इनकी आवाज़ अच्छी नहीं है? पता नहीं क्या वजह है कि विश्वजीत जैसे कई सिंगर गुमनामी के अंधेरों में खो चुके हैं। मैं आपसे ये भी कहूँगा कि मुझे लगता है एक बार आप रितेश पांडे जी से, समर सिंह जी से बात करिए और अपने और उनसे कहिए कि मुझे भी थोड़ा सा, क्योंकि आप नहीं कहेंगे तो उन्हें कैसे पता चलेगा, ठीक है ना। और बातों को आगे बढ़ाते हैं। ये बताएं कि अब सुनने में आ रहा है कि फिर से आप वापस ही कर रहे हैं, तो कैसे कर रहे हैं, कौन सा गाना लेकर आ रहे हैं, क्या तैयारी है? बस भैया बैक टू बैक गाने मेरे लगातार बन रहे हैं और लगातार काम करेंगे। बाकी भगवान रूपी श्रोता हैं, अब उनको देखना है, उन्हीं को प्यार देना है। बाकी आप जैसे बड़े भाई लोग का भी सपोर्ट रहे, और क्या चाहिए। बिल्कुल, हम जैसे लोग जो हैं हमेशा ही मेहनतियों का सपोर्ट करते हैं। आपके भी साथ हम सभी हैं, पूरा भोजपुरिया जहान, और स्पेशली मेरे चैनल पर जितने लोग आपको देख रहे हैं, मैं आप लोगों से भी निवेदन ये करता हूं कि विश्वजीत को सुने। वाकई में शानदार आवाज़ है। और आपका गाना कब आएगा, किस चैनल पर आएगा और कैसे देखने को मिलेगा, कहाँ आपको लोग सर्च कर सकते हैं, ये थोड़ा सा बताएं। अभी तो फिलहाल मेरे जो भी गाने हैं सब मेरे ऑफिशियल और इंटरटेनमेंट चैनल से आएंगे, विश्वजीत विशु ऑफिशियल और विश्वजीत विशु इंटरटेनमेंट से ही। और अभी कोई कंपनीज़ का कोई है नहीं, अभी बातचीत अभी खुद ही है। अपना हाँ, अभी खुद से ही करना है। बाकी आगे वो लोगों की कृपा होगी तो वो भी हो जाएगी। मतलब फिर से लोगों से मिलना है, जी। काम वगैरह ढूंढते जाना है। आपने बताया, आखिरी सवाल आपसे, आपने बताया रितेश पांडे जी और समर सिंह जी, लादू मदेसिया, ये आपके मित्र हैं। लेकिन अगर मैं आपसे ये सवाल पूछूं कि आप किसको देखकर गाने की कोशिश करते हैं, या आपको किसकी आवाज़ पसंद आती है, या आप किसको फॉलो करते हैं? भैया देखिए, अगर फॉलो करने की बात है तो मैं अपने सिंगिंग में बड़े भैया पवन सिंह जी हैं, उन्हीं को, क्योंकि उनसे अच्छा कोई नहीं गाता है। अच्छा, मेरे चैनल पर आपको पता है पवन सिंह जी को प्यार करने वालों की तादाद और संख्या बहुत ज़्यादा है। हाँ, वो होगी ही, वो ऐसे पर्सन हैं। और उनको देख के ही हम लोग सीखते हैं। हमारे घर में करीब करीब सभी लोग, अगर किसी का फ़ैन है तो बस सिर्फ़ और सिर्फ पवन भैया के। और पवन भैया सच में लीजेंड है। सच में लेजेंड है। हाँ। पवन भैया, मेरे इसी चैनल पर कई सिंगर्स के मैंने इंटरव्यू किए हैं और आपने कई लोगों को काम भी दिया है उनकी आवाज़ सुनकर। मुझे तो बड़ी अच्छी लगी है। और वाकई में ये वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो विश्वजीत को भी थोड़ा सा बढ़ाइए, अपने चैनल से गवाइए। मुझे लगता है कि आप संतुष्ट होंगे। मान लीजिए कि सुन रहे हैं तो क्या कहेंगे? मैं यही कहूँगा कि पवन भैया हमको भी थोड़ा सा मौका दीजिए। और सुनने में आता है कि आप बहुत दरिया दिली इंसान हैं। और देखिए भैया, आपने पूछा कि जैसे अभी थोड़ा देर पहले आपने बोला कि आपके मेरा इंडस्ट्री में करीब करीब सभी लोग मुझे जानते हैं। कोई गिना चुना ही लोग हैं जो नहीं जानते होंगे। मैं किसी से हेल्प मांगा नहीं और एक्सपेक्टेशन भी नहीं रखता हूँ, क्योंकि भैया एक सिंगर नहीं चाहता है कि कोई उससे आगे बढ़े। भाई हर लाइन में ये चीज़ है, लेकिन पवन भैया के अंदर ये ऐसा कुछ भी नहीं है। वो अगर अच्छा गा रहा है कोई तो उसको वो सपोर्ट करते हैं। और मेरे बहुत सारे कई मित्र हैं, बहुत सिंगर्स हैं जो लोग बताते हैं कि पवन भैया मुझे सपोर्ट किए हैं, अपने चैनल से मुझे गाना करवाएं। तो भैया के लिए मैं क्या बोलूं भैया, तो अब इतना बड़ा दिल किसी का नहीं हो सकता भैया, किसी क्या का नहीं हो बात है, सकता। क्या बात है। तो जाते जाते इस इंटरव्यू में, क्योंकि मुझे लगता है कि दिल की बात दिल तक पहुंचेगी ही, पवन जी को लेके स्पेशली पवन जी का कोई गाना अगर आप उन्हें सुनाना चाहें, उनके फैंस को सुनाना चाहें, भोजपुरी दर्शकों को सुनाना चाहें, तो वो कौन सा गाना होगा? एक लाइन प्लीज, थोड़ा सा। कि जी ना पाइब, बहुत ऊपर हो गया, नीचे कर ले, कट कर जाएगा। लीजिए, मजा आएगा। हाँ अरे हाँ नहीं नहीं, हाँ, चलिए। कटवा दीजिएगा इसको। हाँ हाँ, चलिए। कि केहू दुनिया में नहीं खे तोहरा सिवा हो, तोहरा सिवा प्यार में नहीं खी गोरी, हम बेवफा हो, हम बेवफा। चाहे बतिया तू माना, चाहे मत माना हो, मत माना हो, प्यार में नहीं खी गोरी, हम बेवफा हो,
हम बेवफा। क्या बात है यार, क्या बात है। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए, और स्पेशली इसलिए क्योंकि जब इस तरह की सुंदर आवाज़ सुनने मिलता है तो मेरा दिली तमन्ना ये होता है कि जल्द से जल्द आप फिर से बहुत ज़्यादा बजें, आपके पास बहुत ज़्यादा काम हो, और इस तरह की सुरीली आवाज़ अगर दर्शकों के बीच ना पहुँचे तो मज़ा ही नहीं है। दोस्तों, इनमें से कोई सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, और ऐसे सिंगरों के बारे में जानने के लिए बने रहें हमारे इस चैनल के साथ, यानी धर्म दुबे शो के साथ। नमस्कार, हर हर महादेव। हर हर